Very good morning, class 9th. So today we are going to start with the topic algebraic identities. This is again a part of the polynomials, and after understanding these identities in the next couple of videos, we'll be discussing more on how to factorize these identities. So let's first understand, there are four identities you have studied in class 8th. So let me first write all those identities. The first of the identity was x plus a into x plus b is equals to x square plus a plus b into x plus ab. Then you have studied a plus b whole square, which is equals to a square plus 2ab plus b square. Then a minus b whole square, which is a square minus 2ab plus b square. Then you have studied a square minus b square, a plus b into a minus b. So these four identities you have mastered in class 8. Mind my words, there are many more to understand from these four properties, okay, or identities. And in this class, we are introducing few more identities. I will be writing down identities over here for your reference. And I'll be working on the questions related to particular types. Like in my first video, in today's video, I'll be covering up this topic in depth. When I'm saying in depth, I mean in depth. We will derive few more identities from these identities. So let's move on to it. First one, another identity is like, yahan pe humne squaring ki thi, to cube aa jayega. So a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube. Then another identity, a minus b cube is a cube minus 3a square b plus 3ab square minus b cube. Then isi ki ek aur identity hoti hai, a plus b whole cube ki. Actually common leti hi hoti hai yahan se, a cube plus b cube plus 3ab into a plus b. Agar aap isko multiply khol doge to yahi ban jayega. But individually it is also very important. A minus b whole cube is equals to a cube minus b cube minus 3ab a minus b. So quite important to understand. So again, my next video will comprises of understanding of these properties as well. Another is a minus b whole cube. A cube minus b cube. अब आप कहोगे a cube minus b cube मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ. ये सब इधर ले जाओ. बिल्कुल कर सकते हैं. But there is another property. या a cube plus b cube पहले लिखे. A plus b into a square minus a b plus b square. Then another is a cube minus b cube. This is a minus b into a square plus a b plus b square. Okay, so another property, a plus b plus c whole square. There is a square, very important property, a square plus b square plus c square plus 2 times a b plus b c plus c a. आप ये भी पढ़ोगे 2ab plus 2bc plus 2ca, you will go through with this also. Okay, so another property, very very important property, a cube plus b cube plus c cube minus 3abc is equals to a plus b plus c, ये बहुत ज्यादा important है, into a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus c. तो इसकी एक्सटेंशन भी हम बहुत करेंगे, ठीक है. सो आई विल बी ट्राइंग टू कंप्लीट दी प्रॉपर्टीज इन थ्री डिफरेंट टॉपिक्स और थ्री वीडियोस टू लेट यू अंडरस्टैंड इट. सो टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद द फर्स्ट ग्रुप. सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज एक्सपैंड. सो आई हैव थ्री डिफरेंट इक्वेशंस टू यूज फ्रॉम दीज द ग्रुप वन ऑफ द प्रॉपर्टीज. सो इट इज क्लियरली ए माइनस बी होल स्क्वायर. So a minus b whole square, I know that. Please understand, I am not writing down the formula, but you are supposed to write down the formula. So मैं एक करके बता देता हूं कैसे लिखते हैं. Using a minus b whole square is a square minus 2ab plus b square. तो a क्या आ गया? A आ गया मेरे पास root 2x और b आ गया 3y. So let's apply this.
a square root 2 x का होल स्क्वायर माइनस 2 इंटू ए इंटू बी प्लस बी स्क्वायर 3y का होल स्क्वायर. तो रूट टू का स्क्वायर होता है 2, x का स्क्वायर x स्क्वायर माइनस 3 टू का 6, 6 रूट 2 एक्स वाई प्लस 3 का स्क्वायर 9 वाई स्क्वायर. सो प्लीज अंडरस्टैंड दिस इज माई आंसर. क्वेश्चन वॉज एक्सपैंड, मतलब इस जो a माइनस बी होल स्क्वायर है उसको एक्सपैंड करके इसका आंसर दे दीजिए एंड दिस इज दी आंसर. उल्टा भी आ सकता है, इसको लिख के कह देंगे सिंप्लीफाई, तो वी नीड टू ब्रिंग दिस. ओके सो ओवर हियर यूजिंग a प्लस बी होल स्क्वायर, तो ये मेरा a है 2x, b है 1 बाय वाई. ठीक है, तो a प्लस बी होल स्क्वायर क्या होता है, यूजिंग a प्लस बी होल स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस 2ab प्लस बी स्क्वायर. सो ए स्क्वायर 2x का होल स्क्वायर प्लस 2ab 2 इंटू 2x इंटू 1 बाय वाई प्लस बी स्क्वायर विच इज 1 बाय वाई स्क्वायर. सो 2 का स्क्वायर 4, x का स्क्वायर x स्क्वायर प्लस 2 टू का 4 x y डिवाइड हो रहा है तो x बाय वाई प्लस 1 का स्क्वायर 1 y का स्क्वायर y स्क्वायर. सो दैट इज माइनस. इज दैट क्लियर? सो अनदर x प्लस y इंटू x माइनस 3, कैन यू सी द फर्स्ट प्रॉपर्टी x प्लस a इंटू x प्लस b. तो b यहां पे ध्यान से समझना, b यहां पे, a यहां पे है 5 और b है माइनस 3. क्यों? मेरा फॉर्मूला जो है दोनों तरफ प्लस है तो यहां पे माइनस आ गया. तो यूजिंग x प्लस a इंटू एक्स प्लस बी इट इज एक्स स्क्वायर प्लस a प्लस बी एक्स प्लस ए. सो लेट्स अप्लाई x प्लस 5 इंटू एक्स माइनस 3, तो माइनस 3 बी नेगेटिव बन चुका है. एक्स स्क्वायर प्लस ए है 5, बी है माइनस 3 प्लस ए बी 5 इंटू माइनस 3. सो दिस लीड्स टू एक्स स्क्वायर प्लस 5 माइनस 3 टू एक्स प्लस 5 3 इज अ 15 माइनस प्लस माइनस माइनस. सो आंसर इज दिस. बट अब मैंने यहां पे एक छोटा सा ट्रिक खेला, ध्यान से समझिए. ये यहां पे स्टेप होना था 5 प्लस माइनस 3. ठीक है, 8 तक तो ये चलता है, आप ऐसे लिखो, बट नाउ यू हैव ग्रोन अप तो 5 माइनस 3 डायरेक्टली भी लिख सकते हैं. इज दैट क्लियर? ओके अनदर क्वेश्चन. सो सी द प्राइमरी टास्क इज टू आइडेंटिफाई दी प्रॉपर्टी, कौन सी प्रॉपर्टी लग रही है, कौन सी आइडेंटिटी लग रही है. इफ यू सी वाई स्क्वायर प्लस 3 बाई 2 वाई स्क्वायर माइनस 3 बाई 2, जब भी ऐसी आए ए प्लस बी और ए माइनस बी, आपके हाथ में ये आइडेंटिटी बननी चाहिए ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. सो यूजिंग ए प्लस बी और ए माइनस बी इट लीड्स टू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. सो दिस लीड्स टू ए आ गया मेरा वाई स्क्वायर, तो वाई स्क्वायर का स्क्वायर, क्योंकि ए मेरा वाई है, वाई स्क्वायर है और बी है 3 बाई 2 माइनस 3 बाई 2 का स्क्वायर. सो दिस लीड्स टू वाई स्क्वायर का स्क्वायर बन गया वाई पावर 4 माइनस 3 का स्क्वायर 9 और 2 का स्क्वायर 4 एंड दिस इज द आंसर. नाउ वेरी इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन, प्लीज अंडरस्टैंड दिस इज वेरी, दीज टू आर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. दे आर सेइंग विदाउट मल्टीप्लाइंग या यूजिंग सूटेबल आइडेंटिटी फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस. तो मतलब सीधा मल्टीप्लाई नहीं करना, फाइंड द वैल्यू ऑफ 103 इंटू 97. तो बेटा इट इज 103 इंटू 97 कैन बी रिटन एज 100 प्लस 3, 103 और 97 क्या लिख सकता हूं 100 माइनस 3, तो बन गया a प्लस बी इंटू ए माइनस बी. तो यूजिंग a प्लस बी इंटू ए माइनस बी दैट लीड्स टू a स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. सो दिस गिव्स मी 100 स्क्वायर माइनस 3 स्क्वायर विच इज 1000 माइनस 3 का स्क्वायर 9. सो 10,000 माइनस 9 9991. इज दैट क्लियर? सो दैट इज द आंसर. गॉट दिस पॉइंट? चलो लेट्स सी इट ओवर हियर. सो 103 कैन बी रिटन एज 100 प्लस 3 इंटू 100 प्लस 5. तो नाउ यू सी
एक तो बी दोनों में सेम नहीं है, सो दैट मीन्स दिस इज नॉट अ प्रॉपर्टी. सो दिस प्रॉपर्टी इज द प्रॉपर्टी नंबर वन, एक्स प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी, जहां पे हमारा एक्स सेम है. तो यूजिंग आइडेंटिटी एक्स प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी, दिस लीड्स टू एक्स स्क्वायर प्लस ए प्लस बी इंटू एक्स प्लस ए बी. ओके, सो दिस लीड्स टू 100 का स्क्वायर प्लस ए प्लस बी इंटू एक्स. एक्स कितना है मेरे पास 100 प्लस ए बी, ए बी है 3 इंटू 5. सो दिस लीड्स टू 10,000 प्लस 5, 3 प्लस 5 8, 8 इंटू 800 प्लस 5 3 इज 15. सो दिस लीड्स टू 10815 इज द आंसर. क्लियर? अनदर वेरी इंपॉर्टेंट टू क्वेश्चंस. They are saying evaluate using the suitable identity. See, it's very difficult to multiply 0.9 into 0.9. So, तभी उन्होंने कहा कि identity लगाई है, तो can I write 0.9 as 1 minus 0.01? लिख सकते हैं हम? ठीक है, 1 minus 0.01 आता है 0.9 में. तो यहां क्या लगे identity a minus b whole square. A minus b whole square. So, which is a square minus 2ab. प्लस बी स्क्वायर. सो लेट्स अप्लाई दिस. ए स्क्वायर इज 1 स्क्वायर माइनस 2 इंटू 1 इंटू 0.01 प्लस बी स्क्वायर दैट इज 0.01 का होल स्क्वायर. सो दिस लीड्स टू 1 माइनस 0.01 इंटू 1 तो ये हो गया, तो आ गया 0.02 प्लस 0.01 का स्क्वायर बना 0.0, दो डिजिट्स पे है तो 4 पे आ जाएगा 1. सो दिस लीड्स टू 1 प्लस पॉजिटिव जेड हो गए 1.0001 माइनस 0.0002 सॉरी. तो इसकी माइनस ध्यान से समझना कैसे करते हैं. 1.0001 डेसिमल के बाद 02 यहां पे आ रहा है, तो आपको पता है डेसिमल के बाद मैं अपनी मर्जी से जितने मर्जी जीरोस लगा दो. तो ये सब ट्रैक्ट हो रहा है 10, 10 में से 8 गए 2 गए 8 9. सो आंसर इज 0.980. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. यह आपको ऐसे भी आ सकता है 0.9 का स्क्वायर बनाओ, तो आप क्या कर सकते हो 1 माइनस 0.1 का स्क्वायर हो जाएगा. तो ऐसे क्वेश्चन अक्सर पेपर में आते हैं. ठीक है, अनदर क्वेश्चन इज 0.54 इंटू 0.54 माइनस 0.46 इंटू 0.46. तो ऐसे बेटा मैं लिख सकता हूं 0.54 ये एक टर्म है, यह दूसरी टर्म है. तो 0.54 का स्क्वायर माइनस 0.46 का स्क्वायर. ओके, तो यूजिंग आइडेंटिटी ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर किसके बराबर होता है ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी. आप ध्यान से देखना इस चीज को, दिस इज वेरी डिफिकल्ट टू स्क्वायर निकालना, इसका स्क्वायर निकालना बड़ा मुश्किल है. अब इसी क्वेश्चन को कितना इजी कर दिया इस आइडेंटिटी ने. 0.54 प्लस 0.46 0.54 माइनस 0.46. तो ये मेरे पास आया 6 4 10 5 4 9 10. तो 1.00 मतलब 1 ही आ गए, 1 इंटू इनका डिफरेंस आया 0.08. सो द आंसर इज 0.08. इज दैट क्लियर? वेरी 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू. इट सेज फाइंड द प्रोडक्ट ऑफ दिस. तो इस तरह के क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं, बिकॉज दे ऑलवेज हैव अ पैटर्न, दे ऑलवेज हैव अ बिहेवियर. अब नोटिस करो x माइनस 1 इंटू एक्स प्लस 1 फिर उसका स्क्वायर फिर उसकी पावर 4. तो अगर मैं इन दोनों को देखूं तो यहां पे a माइनस बी इंटू ए प्लस बी लग जाएगा. तो a माइनस बी इंटू ए प्लस बी क्या होता है ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. तो एक्स स्क्वायर माइनस 1 का स्क्वायर, 1 का स्क्वायर क्या होता है 1. तो यहां से मेरी आइडेंटिटी लगे और बाकी दोनों ऐसे लिख दो. Now please see another important point. इन दोनों में भी सेम आइडेंटिटी जा रही है, ए माइनस बी टू ए प्लस बी. फिर से क्या बना इन दोनों का प्रोडक्ट ए स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर माइनस 1 का स्क्वायर इंटू ये वाला एक्स की पावर 4 प्लस 1. एंड एक्स स्क्वायर का स्क्वायर क्या बन गया एक्स की पावर 4 माइनस 1 इंटू इधर से आया एक्स की पावर 4 प्लस 1. फिर से लग गई आइडेंटिटी तीसरी बार. देखो एक बार यहां लगी, एक बार यहां लगी और अब यहां जा रही है ए माइनस बी टू ए प्लस बी. अगर ए एक्स की पावर 4 है तो क्या आएगा
एस की पावर 4 उसका स्क्वायर ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, तो आंसर आया ए की पावर एक्स की पावर 8 माइनस 4 टू 8, सो दैट इज द आंसर। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यहां से इसी तरह का एक और क्वेश्चन आई एम राइटिंग इट डाउन, तो प्लीज अंडरस्टैंड, यहीं पे कर देता हूं सो दैट साइमल्टेनियसली आपको पता चल जाए। फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स प्लस 1 बाय एक्स इंटू एक्स माइनस 1 बाय एक्स इंटू एक्स स्क्वेयर प्लस 1 बाय एक्स स्क्वेयर इंटू एक्स की पावर 4 प्लस 1 बाय एक्स की पावर 4। ओके नाउ इन दोनों को इकट्ठे किया तो क्या बना, ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी, तो 1 की बजाय बी है 1 बाय एक्स, तो ए स्क्वेयर माइनस बी स्क्वेयर इंटू ये दो एज इट इज एक्स स्क्वायर प्लस 1 बाय एक्स स्क्वायर इंटू एक्स 4 प्लस 1 बाय एक्स 4। ओके नाउ ए दिस बिकम्स एक्स स्क्वायर माइनस 1 का स्क्वायर 1, नीचे आया एक्स स्क्वायर, इधर से आया एक्स स्क्वायर प्लस 1 बाय एक्स स्क्वायर और इधर से आया एक्स 4 प्लस 1 बाय एक्स 4। नाउ अगेन कंबाइन दीज टू, ए माइनस बी इंटू ए प्लस बी, तो क्या बना एक्स स्क्वायर का स्क्वायर माइनस 1 बाय एक्स स्क्वायर का, देखो ना ए माइनस बी इंटू ए प्लस बी, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इंटू ये वाला है एक्स 4 प्लस 1 बाय एक्स 4। तो इनको जब आप मल्टीप्लाई करोगे एक्स स्क्वायर का स्क्वायर बना एक्स की पावर 4 माइनस 1 की पावर एनीथिंग इज 1 एक्स 4 और इधर जनरेट हुआ एक्स 4 प्लस 1 बाय एक्स 4। So, फिर से a माइनस बी टू ए प्लस बी, तो जनरेट हुआ x की पावर 8 माइनस x की पावर 8। एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन बट येट बोथ द क्वेश्चन आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ दिस फर्स्ट टाइप। इट सेज इफ x प्लस 1 बाय x इज इक्वल टू 6 फाइंड x स्क्वायर प्लस 1 बाय x स्क्वायर एंड सेकेंड पार्ट इज x 4 प्लस 1 बाय x 4। सो हमारे पास गिवन है x plus 1 by x is equals to 6. So what I'm saying is squaring both sides. तो जब square किया देखिए क्या बनने जा रहा है, x plus 1 by x का whole square is equal to 6 का square. a plus b का whole square क्या बना, a square plus b square plus 2ab, 2 into a into b is equal to 6 का square 36. तो this to cancel. तो x square plus 1 square 1 by x square, ये 2 इधर अकेला रह गया 2 इंटू 1 इज 2, तो उधर जाके माइनस हो गया 36 माइनस 2 इज 34, सो दैट इज माय आंसर। रिजल्ट क्लियर, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आ जाइए आगे, एक्स 4 प्लस 1 बाय एक्स 4, अब ये को इसके स्क्वायर्स वो है, तो हम क्या लिखेंगे फ्रॉम पार्ट 1 एक्स स्क्वायर प्लस 1 बाय एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 34। ठीक है, सो दिस इज द थिंग विच इज क्लियर टू अस दैट x स्क्वायर प्लस 1 बाय x स्क्वायर इज 34। सो नाउ अगेन डू दिस द सेम स्टेप स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, सो स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो क्या आया मेरे पास x स्क्वायर प्लस 1 बाय x स्क्वायर का होल स्क्वायर इज इक्वल टू 34 का स्क्वायर। नाउ क्या ना मैं 34 का स्क्वायर सोच रहा था, तो इट विज 1156, यस। सो एक्स स्क्वायर प्लस 1 बाय एक्स स्क्वायर, नाउ एक्स 4 प्लस 1 बाय एक्स 4 प्लस 2 एक्स स्क्वायर इंटू 1 बाय एक्स स्क्वायर, तो दिस कैंसल्ड, सो एक्स 4 प्लस 1 बाय एक्स 4 कम्स आउट बाय 2, उधर जाके माइनस हो गया 1154, सो दैट इज द आंसर। गॉट दिस पॉइंट, तो एक चीज नोटिस करिए, जब भी x और 1 बाय x आएगा तो हमेशा 2ab कैंसिल होके अकेला 2 दे जाएगा, बिकॉज ये एक दूसरे के क्या है रेसिप्रोकल्स है, a एंड b आर रेसिप्रोकल्स ऑफ ईच अदर। सो दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन इज द मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन दिस पर्टिकुलर सेट ऑफ एग्जाम। अनदर क्वेश्चन इज इफ 3x plus 2y is 12 and xy is 6, find the values of 9x square plus 4y square. So look at it guys. 9x स्क्वायर 3x का होल स्क्वायर है और 4y स्क्वायर 2y का होल स्क्वायर है, सो दैट मींस दे आर टॉकिंग ऑफ दिस इज ए एंड दिस इज बी, दे आर टॉकिंग ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। क्लियर कट, ए
or you can say that 3x plus 2y is equals to 12, so squaring both sides. So when you square both sides, this gives you a square plus b square plus 2a and b is equal to 12 plus square. Yeah. 3x square is 9x square, 4y square plus 2 3s are 6, 6 2s are 12. X into y is equals to 12 square is 144. So we need to find this only. So isko idhar rakh lijiye. Plus 12, xy ki value I know that it is 6. So 144. So 9x square plus 4y square is equals to 144. 12 6 are 72, udhar jaake minus ho gaya. So 9x square plus 4y square is equals to 72. That is the answer. Clear? Very important question. And now this is reversed. Pehle hume ye given tha, hume ye nikalna tha. Ab ye given aur wo nikalna. So, but base hamesha a plus b whole square se hi chalega. So please understand. If I have to find a x plus 1 by x, so x plus 1 by x I need to find. Okay? So, I'll find the square of this. So, x plus 1 by x ka square kya banega? A square plus b square plus 2ab. Aur main bata bhi chuka tha, agar ek dusre ko reciprocal kar jate hain, x plus 1 by x ka square mujhe chahiye. And what is the value of x square plus 1 by x? Iski value kya hai? That is 27 plus 2. So, x plus 1 by x का होल स्क्वायर इज 29 और स्क्वायर इधर आके क्या बन जाएगा रूट एंड नेगेटिव वैल्यूज. सो दिस इज द आंसर. इज दैट क्लियर? समझ गए? तो इसी का आप देखते हैं सेकंड पार्ट. वो कहते हैं x माइनस 1 बाय x. तो ऑब्वियस अगर ये है तो इसका स्क्वायर देख लेते हैं. क्योंकि याद करिए a प्लस बी का होल स्क्वायर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab और a माइनस बी का होल स्क्वायर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab. तो ये जो पार्ट है ये हमेशा सेम रहता है. मतलब ये पार्ट एक्स स्क्वायर प्लस 1 बाय एक्स स्क्वायर दोनों केस में सेम रहेगा. तो ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2 इंटू एक्स इंटू 1 बाय एक्स. तो जो यहां पे 2 ऐड हुआ था वहां पे क्या हो जाएगा? सब्ट्रैक्ट हो जाएगा. तो एक्स माइनस 1 बाय एक्स का होल स्क्वायर इज इक्वल टू 27 माइनस 2. सो एक्स माइनस 1 बाय एक्स स्क्वायर उधर आके रूट बन गया 27 माइनस 2 25 प्लस माइनस एंड रूट 25 इज 5. सो दैट इज द आंसर. इज दैट क्लियर? अनदर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. और ये रिजल्ट आपने बेटा हमेशा याद रखना. ये आगे फ्यूचर क्लासेस में 10th में प्लस 1 प्लस 2 में बहुत काम आएगा. तो इट इज सेइंग प्रूव दैट 2 ए स्क्वायर प्लस 2 बी स्क्वायर प्लस 2 स्क्वायर सी स्क्वायर माइनस 2 ए बी माइनस 2 बी सी माइनस 2 सी इज इक्वल टू ए माइनस बी का होल स्क्वायर प्लस बी माइनस सी का होल स्क्वायर प्लस सी माइनस ए का होल स्क्वायर. सो प्लीज अंडरस्टैंड आई एम एक्सपेंडिंग द एलएचएस. 2 ए स्क्वायर को मैं लिख सकता हूं ए स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर, 2 बी स्क्वायर को बी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर एंड 2 सी स्क्वायर को सी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर. माइनस 2 ए बी को माइनस ए बी माइनस ए बी माइनस ए बी माइनस ए बी माइनस 2 ए बी बन गया माइनस. और नहीं इसको ऐसे ही रहने दो, बेटर रहेगा, बेटर रहेगा. माइनस 2 बी सी माइनस 2 सी. अब ध्यान से देखना मैं तो करने जा रहा हूं. ये ए उठाया, ये बी उठाया, ये 2 ए बी उठाया, तो इनको इकट्ठे कर दिया. ओके, ये बी उठाया, ये सी उठाया, ये 2 बी सी उठाया, मैंने इकट्ठा कर दिया. माइनस, अब जो बच गया ए स्क्वायर सी स्क्वायर और 2 सी ए, सी आगे तो मैं सी स्क्वायर आगे लिख रहा हूं, सी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर माइनस 2 सी ए. ओके, तो ये किसका फॉर्मूला होता है? ए माइनस बी होल स्क्वायर. तो ये आ गया ए माइनस बी होल स्क्वायर, ये आ गया b माइनस सी होल स्क्वायर और ये आ गया c माइनस ए होल स्क्वायर विच इज इक्वल टू माई आर एच एस. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिजल्ट. ये रिजल्ट आप अपनी आइडेंटिटीज में ही नोट कर लेना. ब्रिंग दिस इन योर फॉर्मूला एज अ होल.
ताकि आपको देखते ही ऐसे क्वेश्चन याद आ जाए. ओके, आई कैन अप्लाई दिस आइडेंटिटी. द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस वीडियो गाइस एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ दिस वीडियो ऑल्सो एंड इट इज बेसिकली द एक्सटेंशन और द आई वुड से एडवांस क्वेश्चन ऑफ द प्रीवियस पार्ट जो हमने इससे पिछला क्वेश्चन किया. सो इट सेज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस ए बी माइनस बी सी माइनस सी ए इज जीरो. प्रूव दैट ए इज इक्वल टू बी इज इक्वल टू सी. तो इस क्वेश्चन में आपको दो चीजें बताऊंगा, दोनों बड़ी इंपॉर्टेंट है और दोनों बहुत ध्यान से समझनी है और याद रखनी है. सो आई एम व्हाट आई एम डूइंग इज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस ए बी माइनस बी सी माइनस सी ए जीरो है तो मैं दोनों तरफ टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं. कोई फर्क नहीं पड़ा, डिफरेंट हुआ बिकॉज याद करो पिछली प्रॉपर्टी में हर जगह टू था तो मैंने क्या किया, मल्टीप्लाइंग बोथ साइड विथ टू. तो जीरो को टू से मल्टीप्लाई करने का कोई डिफरेंस नहीं आया. तो इसे मैं लिख सकता हूं टू ए स्क्वायर प्लस टू बी स्क्वायर प्लस टू सी स्क्वायर माइनस टू ए बी माइनस टू बी सी माइनस टू सी ए इज इक्वल टू जीरो. और अभी पीछे हमने इसको किसके प्रूफ इक्वल प्रूफ किया था, इसको किया था. आप लिख लेना यूजिंग, मतलब आपने सॉल्व करना पूरा. पर मैं क्या सीधा लिख रहा हूं, ए माइनस बी होल स्क्वायर बी माइनस सी होल स्क्वायर प्लस सी माइनस ए होल स्क्वायर इज इक्वल टू जीरो. अब जो मैं आपको, एक तो ये चीज थी कि ये यहां से ऐसे बनता है, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट. अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आज मैं आपको समझा रहा हूं, बड़े ध्यान से समझना, किसी भी चीज का स्क्वायर, किसी भी चीज का स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव होता है. चेक कर लो, माइनस टू का स्क्वायर किया तो फोर आया, प्लस टू का स्क्वायर किया फोर आया. ठीक है, तो स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव होता है. तो ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है और ये पॉजिटिव है, तीनों के स्क्वायर है. तो एक याद रखिए, कभी भी जीरो, सारे पॉजिटिव्स का सम जीरो तब होता है जब ये सारे जीरो हो, वरना नहीं हो सकता. वरना या तो कोई पॉजिटिव चाहिए कोई नेगेटिव चाहिए, तभी एक दूसरे को काट के जीरो बनाएंगे. तो यहां पे प्रॉपर्टी लिख रहा हूं, याद रखना इस प्रॉपर्टी को, दैट सम ऑफ ऑल द पॉजिटिव्स इज जीरो इफ एंड ओनली इफ. ये सिंबल होता है इफ एंड ओनली, मतलब ये एक नेसेसरी कंडीशन है. इफ एंड ओनली इफ ऑल द टर्म्स, ऑल द पॉजिटिव टर्म्स आर इक्वल टू जीरो, आर इक्वल टू जीरो, ये तभी पॉसिबल है. तो ये प्रॉपर्टी मेरे को क्या बताएगी, दिस इंप्लाइज दैट, इसका मतलब ये है ए माइनस बी का स्क्वायर जीरो है, बी माइनस सी का स्क्वायर जीरो है और सी माइनस ए का स्क्वायर जीरो है. ये सारी पॉजिटिव टर्म जीरो हैं तो ही जीरो प्लस जीरो प्लस जीरो जीरो देखे जाएगा. और फिर अगर ये है तो मैं यहां से क्या लिख सकता हूं, दिस फर्दर इंप्लाइज कि ए माइनस बी जीरो है, क्योंकि ये जीरो का स्क्वायर रूट जीरो ही होता है. तो दिस फर्दर इंप्लाइज ए इज इक्वल टू बी, क्योंकि ये भी उधर जाके पॉजिटिव बन गया. और ऐसे ही बी माइनस सी इज इक्वल टू जीरो, सो देयरफॉर बी इज इक्वल टू सी. एंड फर्दर सी माइनस ए इज इक्वल टू जीरो, तो दिस इंप्लाइज सी इज इक्वल टू ए. तो इन तीनों रिजल्ट से, वन टू और थ्री से, मैं क्या इन्फर कर सकता हूं, फ्रॉम वन टू एंड थ्री ए इज इक्वल टू बी इज इक्वल टू सी. देखो ना, ए बी के बराबर और बी सी के बराबर और सी ए के, तो तीनों ही आपस में इक्वल है. So that is why this question is very very important because of one such property and another जो मैंने पिछले क्वेश्चन में इसका प्रूफ कराया वो दोनों एक ही क्वेश्चन में यूज हो गया है. एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टिल दिस टॉपिक और इन दिस वीडियो, दिस वन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट. एंड स्टूडेंट आई विल बी शेयरिंग अराउंड 30 प्लस क्वेश्चन ऑफ रिलेटेड टू ओनली दीज फोर आइडेंटिटीज विद यू as your homework and we'll discuss the same on Monday. Thank you so much.